तुलसी माँ प्यारी तुलसी माँ, जग में छाई है तुम्हारी महिमा। पूजन करें वंदन करें, घर घर तेरी स्थापना करें। भव्य रूप है दिव्य तेज है, पावन करे सारे पाप हरे। गाँवों में शहरों में छा जाओ तुलसी माँ, घर आंगन में लहराओ तुलसी माँ। तुलसी माँ प्यारी तुलसी माँ, जग में छाई है तुम्हारी महिमा। सी स्टूडेंट्स, मैंने एक्सपेरिमेंट्स करके यही समझा कि तुलसी सच में वंडर ड्रग है। तुलसी में ऐसे इंग्रेडिएंट्स हैं जिससे हमारी हेल्थ और इम्यूनिटी पावर स्ट्रांग बन जाती है। तुम आनंददायिनी आरोग्यदायिनी, ओ मैया तुम हो पुण्यदायिनी। तुम विश्व पावनी तुम वृंदावनी, है रूप तेरा दुख क्लेश हारिनी। स्नेह के पुष्पों से कर तेरी आरती, तुमसे ही महके ये अपनी संस्कृति। हो तुलसी माँ प्यारी तुलसी माँ, जग में छाई है तुम्हारी महिमा। शुभ भावना जगे नव चेतना खिले, तुलसी के सेवन से बुद्धि बढ़े। माँ, तुलसी के पौधे की इतनी पूजा क्यों करते हैं? बेटा, तुलसी मैया जीवन के हर मोड़ पर हमारा साथ देती है। अच्छा? हाँ, जन्म से लेकर मृत्यु के बाद भी तुलसी की लकड़ियाँ, तुलसी के पत्ते हमारे काम आते हैं। आज हमने समझा सांस्कृतिक रक्षा और प्रदूषण नियंत्रण, इन दोनों के लिए सबसे अच्छा विकल्प है तुलसी। आइए तुलसी पूजन दिवस मनाने का संकल्प लें। 25 दिसंबर है और देश में सभी जगह तुलसी पूजन मनाया जा रहा है। ये सनातनियों की नई पहल, नई ऊर्जा है। तुलसी पूजन दिवस ये मेरे पूज्य गुरुदेव की पहल है।